नमस्कार दोस्तों, आज हम एक बक कन्वर्टर के बारे में जानेंगे, उसका डिटेल्स देखेंगे, जो कि हमारा 24 वोल्ट को 12 वोल्ट में कन्वर्ट करने के लिए यूज़ होता है। ये IC 8 पिन का है दोस्तों, और इसमें देखिए 2 नंबर पिन में 24 वोल्ट इन होता है और 3 नंबर पिन से वोल्टेज आउट होता है। ठीक है, 4 नंबर पिन है ग्राउंड, और इसका 5 नंबर है फीडबैक, जो कि एक रजिस्टर आउटपुट सप्लाई से 82K के रजिस्टर से जुड़ा हुआ है, और उस रजिस्टर 2.7K से ग्राउंड भी हुआ है, जो कि 5 नंबर पिन में फीडबैक सप्लाई देता है। इस रजिस्टर में अगर कोई बदलाव आ जाता है तो हमारा आउटपुट सप्लाई में बदलाव आएगा। और दोस्तों, इस IC को वर्क करने के लिए इसको एनेबल पिन में वोल्टेज जाना चाहिए, जो कि एनेबल पिन 7 नंबर पिन है, और इसमें 100K का रजिस्टर के साथ इनपुट जो 24 वोल्ट है उसमें जोड़ा गया है। देखिए दोस्तों, तो जो दोस्तों ने मेरे चैनल में नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को दबा दीजिए, ताकि मेरा वीडियो जल्द से जल्द आप लोग के पास पहुंच सके, और फिर लाइक कीजिए ताकि मेरे को दूसरा वीडियो बनाने के लिए इंटरेस्ट आ जाए। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पे ये जो IC का नंबर है MP1593DN है, और ये बक कन्वर्टर के हिसाब से यूज़ किया जाता है, जो कि फिलिप्स का बोर्ड में भी रहता है। और इसको 3 एम्पेयर का लोड संभाल सकता है। ठीक है दोस्तों, और इसका जो 3 नंबर पिन आउटपुट है उसमें एक रजिस्टर भी दिया रहता है, एक डायोड भी दिया रहता है ग्राउंड के साथ, जो कि प्रोटेक्शन करेगा। अगर कुछ शॉर्ट होगा या हाई वोल्ट आ जाएगा आउटपुट में, तो हमारा सर्किट को प्रोटेक्ट करता है। ठीक है दोस्तों, मैं इसीलिए बक कन्वर्टर के बारे में बता रहा हूँ, ताकि ज़्यादातर बक कन्वर्टर ज़्यादा ख़राब होता है, क्योंकि वो हाई वोल्ट से लो वोल्ट बनाता है। जैसे कि इसमें जो IC के बारे में बता रहा हूँ, वो 24 वोल्ट को इन होता है और 12 वोल्ट करता है। फिर एक कन्वर्टर लगा होगा वो कन्वर्टर, जो कि 12 को 5 करेगा, फिर 5 से 3.3, 1.2, 1.8 ऐसा जो करने के लिए IC यूज होता है। ये सब IC ज़्यादातर ख़राब होने का चांसेस ज़्यादा रहता है, तो इसलिए हमको पहले बक कन्वर्टर के बारे में अगर पता होगा तो आसानी से हम लोग रिपेयर कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।